वो स्कैनर लगवा के बताओ। देना भाई, अभी पैसे देना। बंद कर दी क्या? हो गई बंद? तो दोस्तों आ जाइए हमारे पास महिंद्रा मराजो। गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है कि हम जब गाड़ी में हल्का सा एक्सीलेटर देते हैं तो आरपीएम बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाते हैं और इंजन में से टक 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 इस टाइप का साउंड आने लग जाता है। तो हमें इग्निशन ऑफ करना पड़ता है, वापस से इग्निशन ऑन करते हैं, इंजन नॉर्मल हो जाता है। जैसे हम एक्सीलेटर देते हैं फिर आरपीएम फुल फास्ट हो जाते हैं और इंजन में से कट कट का साउंड आने चालू हो जाता है। तो कस्टमर का कहना है कि आवाज़, इन्होंने गाड़ी जब बाहर से लेकर आ रहे थे, उज्जैन या घूमने के लिए आए हैं, तो इन्होंने जब गाड़ी के अंदर फ्यूल भरवाया तो उसके 8-10 किलोमीटर गाड़ी चली, उसके बाद में इस टाइप का साउंड आने लगा। हेलो। तो लोकल कहीं पे इन्होंने मैकेनिक को चेक करवाई थी तो वो डायग्नोस वगैरह नहीं कर पाए। तो गाड़ी हमारे पास में धीरे धीरे कस्टमर लेकर आए हैं चला के, लेकिन स्लो मोशन में लाए हैं बिल्कुल। आरपीएम हम ज़रा सा भी दे रहे हैं तो गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आ रही है। तो हम इसको डायग्नोस करते हैं सबसे पहले कि हमारे कोड क्या आ रहा है। रीड ट्रिपल कोड। तो अभी तो हमारे बहुत सारे कोड बने हुए हैं, तो इसको क्लियर करते हैं। तो जैसे ये हमारे कोड आ रहे हैं, इनडिफाइंड में कोड हैं, तो ये डिस्क्रिप्शन नहीं लिखा हुआ आता है इसके अंदर कि क्या दिक्कत है। तो हम सॉफ्टवेयर की मदद से चेक करेंगे कोड काय के हैं। तो जैसे कि हमारा P0489 का जो कोड है, ये बनता है हमारा एग्जॉस्ट गैस रेगुलेशन ए कंट्रोल सर्किट लो। एग्जॉस्ट गैस रेगुलेशन ए सर्किट लो। तो इससे हमारी गाड़ी के अंदर इस टाइप की दिक्कत नहीं आना चाहिए। तो दूसरा कोड जो हमारा P0047, ये टर्बो का है, इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा जो हमारा कोड है P0003, ये जो दिक्कत आ रही है ये हमारी P0003 के कोड से ही आ रही है, फ्यूल वॉल्यूम रेगुलेटर कंट्रोल सर्किट लो। इसके वजह से ये जो गाड़ी हमारी फास्ट हो रही है, कॉमन के अंदर प्रेशर बढ़ गया है, इसके वजह से कोड के ऊपर हम काम करते हैं P0003। इससे हमारे समथिंग ये दो कोड भी चले जाएंगे जो P0047 आ रहा है और P0489 जो कोड है, ये दोनों कोड चले। तो सबसे पहले हम इसकी सप्लाई चेक करेंगे कि हमारी सप्लाई प्रॉपर आ रही है या नहीं आ रही है। उसके बाद में हम हमारा फ्यूल प्रेशर चेक करेंगे। हाँ, एक बैटरी बढ़ा, ग्राउंड नहीं आ रहा कि मेन नहीं आ रहा, ये पता पड़ जाएगा। नहीं आ रहा, ग्राउंड आ रहा, इग्निशन ऑन है सर, ऑन कर देना। ग्राउंड इंजन पे अब आ रहा है, अभी आया था। क्या हुआ? दोनों वायर उसमें लगा, ये 12 वाल्ट आ रहा है। अब दूसरा बीप पे करना पड़ेगा, ग्राउंड आएगा, देख लगा, बीप आ रही है ना, ग्राउंड भी आ रहा है। अब वो वाला वायर उधर ले ले और ये ठीक है। अब देख 12 वाल्ट आ रहे हैं, लगा सॉकेट प्रॉपर। तो सप्लाई तो हमारा प्रॉपर आ रहा है।
एक काम कर, अब डीआरवी वाल का सर्किट निकाल। खींचना बेटा, क्या गाड़ी कर रहा तू? ये यहाँ पे लाभ उठा के खींचना बाहर, फिर वायरिंग, बस ये निकल गया। देखना सर, अब एक्सीलेटर क्या हुआ? ये सही है ना? अब सही है, बहुत सही है, लेकिन वो दिख रहा एक सेकंड, अब वो कोड देखना है मेरे को, कोड क्लियर होता है कि नहीं। तो अक्सर गाड़ियों के अंदर हम डेल्फी सिस्टम के अंदर अगर हम डीआरवी का सॉकेट निकाल देते हैं तो इंजन के अंदर साउंड बढ़ जाता है, क्योंकि प्रेशर हाई हो जाता है, क्योंकि उल्टा काम करता है ये। लेकिन इस गाड़ी के अंदर क्या हो रहा है कि हमने जब सॉकेट निकाला तो गाड़ी साउंड लेस हो रही है, लेकिन कोड नहीं गया हमारा, मतलब गाड़ी हमारी अभी ओके नहीं हुई है सॉकेट निकालने से, क्योंकि डीआरवी वाल का जो सॉकेट निकालने के बाद में प्रेशर और बढ़ जाता है कॉमन रेल के अंदर। है। एक तो पंप से दिया, देखिए रुक जा, लगा। पूरा सॉकेट दे मेरे हाथ में। करना भाई स्टार्ट, चाबी बंद करके चालू करके। अब बंद करके स्टार्ट करना। चलने लग गई वापस। खोलो बड़ा डीआरवी, ये बैटरी यहाँ से देख ले, लंकी से अगर खुल जाए, खाली डीआरवी खोलना है। अरे गियर भी चाहिए था, साल को नहीं मिलना अलग से, नहीं मिलेगी। हाँ, चलो ठीक, और वो भाई वो भी गाड़ी कंप्लीट कर दो। ठीक है, क्या वैसे देना आपके? लगा बड़ा। तो बाकी देना कि और भी देना? है बस बस वाल के हाँ। किसका रिव्यू का कैसे? और भेड़ की पत्ती। कभी कभी ऐसा होता है कि सेलोनाइट जब हमारा 60 होने लग जाता है, प्रेशर रेगुलेटर जिसको हम डीआरवी बोलते हैं, उसकी वजह से भी ये दिक्कत आती है। तो हम पहले डीआरवी चेंज करके देखेंगे, अगर उसके बाद गाड़ी हो जाती है तो ठीक, नहीं तो फिर इसका हाई प्रेशर पंप बदलना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर प्लेंजर रहते हैं जो कि एमरी वगैरह बन जाती है, प्लेंजर कट जाते हैं तो प्रेशर हमारा पंप हाई बनाने लग जाता है। तो सबसे पहले हम इसका डीआरवी चेंज करके देखते हैं और हाई प्रेशर पंप का रिटर्न चेक करेंगे, क्योंकि रिटर्न का हमें अंदाज़ा रहता है कि रिटर्न कितना निकलना चाहिए पंप के अंदर से। अगर डीआरवी वाल हमारा कंट्रोल नहीं कर पा रहा है डीजल, तो रिटर्न बहुत कम मात्रा में आएगा, जिससे हमारा प्रेशर कॉमन रेल की तरफ बढ़ जाएगा। अगर रिटर्न बराबर आ रहा है तो हमारा कॉमन रेल की तरफ जो प्रेशर चाहिए रहता है वो मिलेगा। तो हम करते हैं गाड़ी को स्टार्ट और रिटर्न चेक करते हैं। ब्रेक मत देना,
DRV लगाने के बाद में हमारी इंजन में कट साउंड तो ख़त्म हो गया, लेकिन ये नई मिस्टेक आ गई जो स्लो RPM स्लो फास्ट होने लगे और ये हमारे कोड भी क्लियर नहीं हुए। तो हमें हाई प्रेशर पंप बदलते हैं एक बार और फिर चेक करते हैं। कभी कभी गाड़ी के अंदर एक ऐसी समस्या भी आ रहती है कि गाड़ी जब हम स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी बंद हो जाती है और कोड जनरेट होता है P0088। ये कभी कभी आता है और ये कोड बनता है हमारा फ्यूल रेल सिस्टम प्रेशर टू हाई। मतलब कॉमन रेल के अंदर अगर हमारा प्रेशर हाई हो जाता है तो गाड़ी कड़कड़ा के बंद हो जाती है और इंजन लाइट आ जाती है। लेकिन इंजन लाइट जब तक रहेगी, जब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, फिर इसको हम कोड को क्लियर करते हैं या फिर इग्निशन ऑफ ऑन करो, उसके बाद ये कोड हेल्ड में चले जाएगा और गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ये समस्या कभी कभी आती है। ये कोड हमने क्लियर करा और हमारी इंजन लाइट जो आ रही थी वो चली गई। अब गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अब गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं। कर लूँ स्टार्ट? भाई यार तो ये बनेगी यार। तो अब इसका हाई प्रेशर पंप ही चेंज करके देखते हैं हम। सबसे पहले यह हाई प्रेशर पंप हमारा गाड़ी का है और हमारे पास से लगा के देखते हैं। ये हमारा पंप है। पैसे हुए वो 2500 को कोड के, 2000 रुपये चाबी के, 4500 और 500 रुपये ब्लेड वगैरह मंगाए इसके। गाड़ी को हमें एक बार स्टार्ट करना पड़ेगा। स्टार्ट करेंगे जब कॉमन रेल के अंदर दबाव बन जाएगा, प्रेशर सब चीज़ें नॉर्मल हो जाएगी, उसके बाद हम DTC चेक करेंगे। क्योंकि एक बार पंप लगाने के बाद गाड़ी स्टार्ट करना जरूरी है। अब हम इसका एयर फिल्टर वगैरह भी फिटिंग करवा देते हैं, जो कि हमारा कोई कोड नहीं रहे, डायरेक्ट हमारी OBD लाइट ही है। सबसे पहले हम जाएंगे डायग्नोस में। महिंद्रा डायग्नोस मराजो सिस्टम सिलेक्शन इंजन मैनेजमेंट रेड ट्रिपल कोड। तो ये हमारे दो कोड हैं। ये हेल्ड में चले गए हैं, ये नो ट्रिपल कोड। कंप्लीट करवा के ये हमारे कोड भी चले गए। अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट, उसके बाद चेक करते हैं। गाड़ी का साउंड ही पूरा चेंज हो गया। नो ट्रिपल कोड। कार वॉशिंग है आपके? हाँ है ना। वॉशिंग में बैठे हाँ, गाड़ी पूरा धूल हो गया। ठीक है।
इधर कर हाँ हाँ आगे। बंद करके स्टार्ट कर देते। तो गाड़ी की ट्रायल ले ली हमने 810 किलोमीटर की, कोई चेक लाइट वगैरह नहीं है। करो स्टार्ट बंद करके। इंजन भी बिल्कुल स्टार्ट हो गया है। करो बंद करो स्टार्ट करो।